टू पाकिस्तानी फेयर रिएक्शन। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। मेरा नाम है बिलाल और मेरा नाम है उस्मान। आज एक नई वीडियो है और बहुत ही मज़े की वीडियो है। आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे, दिखाएंगे, रिएक्शन करेंगे उस पर कि आपने देखा होगा ना आईफोन जो मोबाइल है उसमें जो साउंड है वो आपने ज़रूर ट्राई किए होंगे, सुने होंगे, लेकिन आपको ये नहीं पता वो जो साउंड है वो किस तरह बनाए गए हैं, वो उसको क्रिएट किस तरह किया गया है। और इसमें स्पेशल जो क्रेडिट जा रहा है वो चाइनीज़ को जा रहा है, क्योंकि इन्होंने बनाए और देख लें आप किस तरह बनाए। चलें वीडियो स्टार्ट करें। चलें शुरू करते हैं, देखते हैं ये साउंड किस तरह तैयार किए गए हैं। तो वीडियो शुरू करते हैं। काउंट डाउन 3, 2, 1 स्टार्ट। ओपनिंग डिफ़ॉल्ट। बड़ी बात है जी। वाह यार कमाल है। ये चार्जिंग हो रही है। वाह, ते मजे। 4 बंदे हैं। वाह यार इसमें जो बड़ा किरदार है ना, ये लड़की जो ना जो पीछे खड़ी साइड ये में वाली बिल्कुल जो बोल रही है, ज़्यादा इसका एक इसमें किरदार है। लेकिन ये लड़के भी तो कमाल कर रहे हैं। ये भी बोल पड़ा गया था, मेरा भी है। ये मैसेज आया है, ये आईफोन पे मैसेज आया है। वहाँ से इसी तरह अलार्म बोलता है। ये छोटा मिनी आईफोन आपको दिखा सकते हैं, बिल्कुल यही है सब कुछ। ये लड़की जो दिखा रही है ना, ये भी साथ बोल रही है। ये टैबलेट में दिखा रही है आपको। अच्छा जी गाइस, आपने देखा आज ये वीडियो आपको पहले कभी किसी ने नहीं दिखाई हुई, जो मतलब है जिसकी हम वीडियो कलेक्ट कर रहे हैं ना, इन्होंने दिखाई हुई। इसकी वीडियो आपने देखी होगी, इसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से चेकआउट कर लें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को भी, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक भी करें, शेयर भी करें, कमेंट भी करें। तो ये वीडियो आपको पहले इन चैनल के अलावा किसी और ने नहीं दिखाई हुई, आपने देखी नहीं होगी शायद। तो आज नहीं देखी होगी। आज से पहले मैंने भी खुद नहीं देखा इस तरह ये साउंड किस तरह ये बनाया गया है। हम तो ये समझ रहे थे कि ये इस तरह मतलब जो इलेक्ट्रॉनिकली या कंप्यूटराइज बनाया गया, लेकिन ये तो इन्होंने पियानो वगैरह से किसी तरीके से बनाया गया, लेकिन ये खुद इन्होंने अपने मुंह से तैयार किया। चैनल बड़े फास्ट है यार, कोई इनका मैंने जवाब नहीं है। बिल्कुल बहुत ही एंजॉय किया आज की वीडियो में, बहुत ही मज़े की वीडियो थी, बहुत ही हैरान कौन मिली थी जी। आज फिर मिलते हैं नए टॉपिक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।